कहते हैं कि कुछ रिश्ते आसमान में बनते हैं, लेकिन कुछ कोलैबोरेशंस ऐसे होते हैं जो कि कागजों पर तय होते हैं। R&D सेंटर में डिजाइन होते हैं और फैक्ट्रीज में मैन्युफैक्चर होके लोगों के बीच पॉपुलैरिटी बटोरते हैं। नमस्कार दोस्तों, मैं केशव खेरा और आज मैं आपको एक ऐसी जोड़ी से रूबरू कराने वाला हूं जिन्होंने हाल ही में भारतीय बाजार में अपना एक नया स्मार्टफोन लॉन्च किया है। जी हां, मैं बात कर रहा हूं Redmi K50i 5G की, जो कि MediaTek Dimensity 8100 पार्ट है। और आज इन दोनों कंपनीज के रिप्रेजेंटेटिव मेरे साथ में हैं। वो इस फोन की परफॉर्मेंस, इंप्रेसिव स्पेक्स और डिजाइन सहित दूसरे एस्पेक्ट्स पर चर्चा करेंगे, साथ ही साथ हम इनकी कोलैबोरेशन स्ट्रेटजी के बारे में जानेंगे। प्लीज वेलकम विद मी Xiaomi's जनरल मार्केटिंग मैनेजर सुमित एंड MediaTek's डेप्टी डायरेक्टर मार्केटिंग एंड कॉर्पोरेट कम्युनिकेशन अनुज सिद्धार्थ। हाय अनुज, सो लेट्स बिगिन दिस कन्वर्सेशन। और हाँ, मैं आपको बता दूं कि इस वीडियो को आखिर तक जरूर देखिएगा, क्योंकि इसमें हम आपको गिव अवे भी देने वाले हैं। Hi Anuj, hi Sumit, kaise hai? Hey Keshav, how are you? I'm also good, how are you? Hey, good to meet after 1 year, right? Yes, hum log almost ek saal baad mil rahe hain. Main Anuj se actually 2 saal ke baad mil raha hu. Pandemic ke time hum bilkul nahi mil paaye and absolutely. I think good to catch up. And K50i was a great occasion to actually meet him and collaborate on this partnership. What a bond. Then finally aap log itni barish ke bawajood bhi yahan manage kar rahe hain. Bilkul, we wanted to be here. I think at your show, man. Yeah, great occasion and wanted to meet you today. To hum apne sawal jawab ka silsila shuru karte hain, but usse pehle main aap dono ko congratulation karna chahunga aap logon ke collaborations ke liye. Aur mera question ye hai ki ye collaboration kaise aap logon ne decide ki, Redmi K50i ke piche kya strategy hai? Anuj, मैं आपसे पूछना चाहूँगा पहले। Absolutely, Keshav, I'll happy to answer your question here. As Sumit is here, and you know, MediaTek और Redmi कितने सालों से इकट्ठे काम कर रहे हैं, हमने कितने सारे 3G, 4G, 5G बहुत सक्सेसफुल स्मार्टफोन्स लॉन्च किए हैं इकट्ठे। नॉट ओनली स्मार्टफोन्स बट ऑल्सो स्मार्ट TVs ऑल्सो, विच आर डूइंग एक्सट्रीमली वेल इन द मार्केट। या And our relationship between MediaTek and Xiaomi is a global relationship, you know. And Xiaomi is one of the most important partners which we have. And we continue to challenge ourselves to improve on our products and deliver the latest and the most advanced technologies for end consumer. Because, you know, at MediaTek, we believe incredible in, incredible out, which essentially means what we put into our 5G chipsets, we get the experiences out of it, are awesome experiences. So yes, you know, agar aap in tagline ko hi dekhe, right, with that of the phone, which is Redmi K50i 5G, which is powered by MediaTek Dimensity 8100, is gonna be certainly a game changer device, which is shaping up great and incredible experiences. Correct. Which I'm sure end consumers will enjoy. Right, no doubt, specs wise game changer lag raha hai, but main Sumit se puchh chahun ki, Redmi ka question hai, to main aapse puchhna chahunga. Bilkul. Ke Redmi K series ka jo smartphone hai, almost 3 saal baad India mein aaya hai. Correct. To itna time kyun, itna lamba intezar kyun? और जो इतना टाइम लिया है उसमें के सीरीज में क्या बदलाव देखने को मिला है? बिल्कुल, आई थिंक पैंडेमिक का टाइम था, हमारे इकोनॉमिक सिचुएशन काफ़ी बदल चुका था, कंज्यूमर एक बैलेंस्ड फ़ोन लुक की खोज में थे। करेक्ट, वैल्यू फॉर मनी बैलेंस्ड फ़ोन, आप जानते ही हमारा नोट सीरीज़ है, राइट? तो हमने नोट सीरीज़ को और बेहतरीन बनाया और बड़ा किया। नोट 11 सीरीज़ हमारा एक कोर फोकस रहा था पिछले साल, बट नाउ मार्केट फिर से खुल रहा है, वी आर लुकिंग एट दैट परफॉर्मेंस हंग्री यूज़र। एंड आप जानते हैं Redmi है देश का सबसे बड़ा ब्रांड है, देश का सबसे फेवरेट कंज्यूमर इलेक्ट्रॉनिक ब्रांड रहा है, और हमारा एक विजन था, इनोवेशन इज़ फॉर एवरीवन। सो Redmi जो हमारा ब्रांड है वो सबसे आगे वहाँ पे रहा है। अब जब मार्केट खुला है तब लोग परफॉर्मेंस हंग्री हैं, पीपल आर स्टिल आस्किंग फॉर परफॉर्मेंस ड्रिवन डिवाइसेस, एंड दैट्स वेयर द K50i कम्स इन। द आई इज़ एक्चुअली इनक्रेडिबल, एंड दैट रिलेशनशिप with MediaTek has happened with Dimensity 8100 now coming on the K50i. So idea hai performance but at an approachable price, that is what we are planning to deliver with the phone now. So it is powerful because of MediaTek Dimensity 8100, right? So Anuj, मैं आपसे ही पूछना चाहूँगा कि Dimensity 8100 chipset जो है वो काफ़ी popular हो चुका है। आप देख सकते हैं कि कई सारे manufacturers हैं वो इसी chipset की ओर जाना चाह रहे हैं, तो ऐसा क्या reason है इस chipset में? MediaTek Dimensity 8100 is certainly an awesome chipset, and you know, with that of K50i 5G which is launched recently, बहुत सारी capabilities, you know, मैं तो ये बताऊँगा कि इसके अंदर
5 नैनोमीटर का टेक्नोलॉजी यूज़ करते हैं हम लोग, बट जो इसके इंटरेस्टिंग फीचर्स हैं जैसे मीराटेक हाइपर इंजन 5.0 दैट रियली हेल्प्स टू एलिवेट द गेमिंग एक्सपीरियंस. व्हेन वी टॉक अबाउट द कैमरा एक्सपीरियंस इट इज़ ऑसम यू नो बिकॉज वी आर यूजिंग इमेजिक 780 एंड मूविंग ऑन टू मोर ऑफ द टेक्नोलॉजिकल स्पेक्स देयर इन द फोन राइट. आई बिलीव बेस्ट एक्सपीरियंस तो हम फोन को यूज करके ही चेक कर सकते हैं राइट. सो मैम व्हाट डू हैव टू टॉक अबाउट द गेमिंग कैपेबिलिटीज ऑफ द फोन. एब्सोल्युटली आई थिंक सी काफी चीजें हैं. एक है माली G610 जो GPU है इनका एंड वो जो GPU है वो इतना स्ट्रांग है कि वो 168 हर्ट्ज तक जा सकता है और इस फोन पे हम उसे पुश कर रहे हैं 144 हर्ट्ज पे, जिसका ये मतलब है कि उस GPU में अभी और पावर है जो वो डिलीवर कर सकता है आपके फ़ोन को, आपके डिस्प्ले को. दूसरी बात जो बहुत लोगों को पसंद आई है वो है हाई फ्रेम रेट गेमिंग राइट. एक ज़माना था जब लोग 60 हर्ट्ज़ पे गेम करते थे, एक ज़माना था जहाँ पे लोग 90 हर्ट्ज़ पे गेम करते थे, नाउ द ज़माना इज़ 144 हर्ट्ज़ एंड दैट इज़ वॉट इज़ बींग प्रोसेस्ड एंड डिलीवर्ड थ्रू दिस माली GPU. कोर्टेक्स A78 की वजह से भी द काइंड ऑफ स्पीड विच यू गेट यू नो इन द फोन राइट, द काइंड ऑफ कोर्स यू नो विच यू गेट द काइंड ऑफ पावर राइट, दैट्स ऑल्सो 2.85 गीगाहर्ट्ज़ द मैक्सिमम क्लॉक स्पीड. एब्सोल्युटली चार कोर 2.85 गीगाहर्ट्ज़ पे और इनके जो एफिशिएंसी कोर्स हैं जो हम मंडेन टास्क करते हैं जैसे यूट्यूब है, ट्विटर है, जो इनके इवन जो एफिशिएंसी कोर्स हैं वो 2 गीगाहर्ट्ज़ पे क्लॉक्ड हैं. सो आपको जो पावर का परफॉर्मेंस का जो रेशियो मिलता है वो काफ़ी ज़्यादा अच्छा है एंड दैट्स व्हाई इट इज़ बिकमिंग वन ऑफ OEM's मोस्ट प्रेफर्ड SoC और प्रोसेसर टुडे. नॉट ओनली दैट विद ऑल दीज फीचर्स बीइंग पुट टुगेदर द काइंड ऑफ बैटरी लाइफ विच यू एंजॉय इन द फोन राइट, दैट्स ऑल्सो ऑसम राइट, बिकॉज वी आर एनहेंसिंग यू नो 25% बेटर पावर कंजम्पशन इन दिस पर्टिकुलर चिपसेट यू नो व्हेन वी कंपेयर इट विद दैट ऑफ मीराटेक डायमेंसी 8000 पर्टिकुलर चिपसेट राइट. वी टॉकिंग अबाउट इवन वी आर गिविंग यू अल्ट्रा सेफ 2.0 विच अगेन हेल्प्स टू सेव पावर राइट एंड it's like a cool phone then right, right. overall right. So yes plus, and 5 nanometer fabrication ka bharosa bhi hai. Yes. I think 5 nanometer ki baat to hai hi bilkul. Hame I think TSMC ko bhi discuss karna chahiye exactly. I think unka jo process hai manufacturing process hai unko behtareen mana jata hai industry mein kafi saalon se 20 saal se upar se kar rahe hain behtareen mana jata hai aur jo process hai power और efficiency. दोनों आपको डिलीवर हो रहा है Dimensity 8100 पे. और जो Dimensity 8100 चिपसेट है हमारा जो फ्लैगशिप चिपसेट है Dimensity 9000 उसी की फैमिली का ही पार्ट है 8100. सो दैट्स व्हेन द काइंड ऑफ प्रीमियम फीचर्स व्हिच एवरीबॉडी कैन एंजॉय इज प्रॉब्ली कैन बी सीन यू नो इन दिस फोन. बिल्कुल नो डाउट MediaTek Dimensity 8100 चिपसेट काफी पावरफुल है और शायद यही वजह है कि Redmi K50i भी एक दमदार स्मार्टफोन है. बिल्कुल बट सुमित मैं यहाँ पे आपसे एक क्वेश्चन पूछना होगा. आपने कहीं पे जिक्र किया था कि ये iPhone 13 को बीट कर सकता है, तो मैं जानना चाहूंगा कि आपने ऐसी क्या ऑप्टिमाइजेशन की है जिसकी वजह से आपने ये क्लेम किया है. मैं आपको ये बता सकता हूँ बहुत क्लियरली कि हमने जितने सारे टेस्ट किए सारे टेस्ट में iPhone 13 को K50i विद Dimensity 8100 ने हर जगह पे बीट किया है. नाउ लोग समझते हैं कि सिर्फ प्रोसेसर का प्ले होता है बट दो चीज़ें और हैं जहाँ पे इनका बहुत बड़ा प्ले होता है, जो है आपका रैम और स्टोरेज. विथ अ फ्लैगशिप प्रोसेसर यू नीड टू हेल्प इट विथ अ फ्लैगशिप रैम जो आपको है LPDDR5 रैम. उसके साथ हमने मर्ज किया UFS 3.1 स्टोरेज और उसके साथ हमने मर्ज किए सॉफ्टवेयर के ऑप्टिमाइजेशन जिसे हम MIUI ऑप्टिमाइजेशन कहते हैं. नाउ बिकॉज ऑफ ऑल दीज फोर थिंग्स इट कैन ईजिली टेक ओवर द आईफोन 13. ओके सो यहाँ पे हम कह सकते हैं कि ये आईफोन 13 को बीट कर सकता है राइट और ये फ़ोन काफ़ी पावरफुल भी है. बट इसके अलावा इसमें हमें क्या एक्स्ट्रा देखने को मिल सकता है, क्योंकि अगर आप देखेंगे तो इस रेंज में ऑलमोस्ट सिमिलर स्पेक्स वाले फोन्स मार्केट में अवेलेबल हैं, तो यूजर्स को इसमें ऐसी क्या चीज़ मिलेगी जो कि यूजर्स Redmi K50i को परचेज करें. सी अ लॉट ऑफ यूजर्स आर नाउ वांटिंग न्यूअर टेक्नोलॉजीज. ठीक है, हमने फ़ोन तो बनाया उसके साथ साथ हमने नई टेक्नोलॉजीज भी डाली है. मैं आपको दो चीज़ें बताना चाहता हूँ. आज यूज़र को Dolby Vision और Dolby Atmos बहुत ज़रूरी है राइट. आपका जो आज कॉन्टेंट शूट हो रहा है वो स्पेशलाइज्ड इक्विपमेंट पे शूट होता है, बट अगर आप वो अपने फ़ोन पे नहीं देख सकते हैं तो उस फ्लैगशिप फ़ोन का कोई फ़ायदा नहीं हुआ. Dolby Vision, Dolby Atmos आपको इस सेगमेंट में बहुत कम लोगों के पास मिलेगा, जो हमारा कोशिश है, जो हमारी कोशिश रही है टू गिव टू द कंज्यूमर्स. उसके साथ साथ ग्रेट स्पीकर्स, 144 हर्ट्ज़ का डिस्प्ले आपको इस सेगमेंट में देखने को भी नहीं मिलेगा एंड दैट दीज
few things are some exclusive things which you will see only on the K50i. Wow, it is definitely one of the powerful phones till now क्योंकि इसमें आपको MediaTek Dimensity 8100 chipset भी मिल जाता है. तो दोस्तों, अगर आपने Redmi K50i के specs बारे में अच्छे से जान लिया है तो मैं आपको suggest करूँगा कि आप इस phone को खरीद सकते हैं. और अच्छी बात यहाँ पर यह है कि इसमें आपको out of the box चार्जर मिल रहा है. क्यों सुमित? बिल्कुल, आई थिंक जब भी आप एक फ्लैगशिप एक्सपीरियंस अपने कंज्यूमर्स को दे रहे हैं तो चार्जर का होना उसमें बहुत ज़रूरी है. मैं आपको एक चीज़ बताता हूँ, मोस्ट ऑफ द रिव्यूअर्स टुडे हैव स्टार्टेड कंपेयरिंग ओनली फोन टू फोन, कोई भी बॉक्स के अंदर ध्यान नहीं दे रहा है. हाँ, उनको बॉक्स भी कंपेयर करना चाहिए. बिल्कुल, आई थिंक सबको कंपेयर करना चाहिए कि कंज्यूमर्स को फाइनली मिल क्या रहा है. अब मैं आपको बताता हूँ, एक जो चार्जर होता है वो 1000 से 2000 रुपये का होता है. जब आप वो हटाते हैं तो वो जो बेनिफिट है हटाने का वो सिर्फ ब्रांड को जा रहा है. कंज्यूमर को आज भी वही फ़ोन मिल रहा है जो पहले मिल रहा है. आई थिंक हमारी ये कोशिश होनी चाहिए कि जब आप फ्लैगशिप एक्सपीरियंस दे रहे हैं तो पूरा पैकेज एज अ कंज्यूमर आपको वो मिलना चाहिए. इसीलिए K50i के साथ आपको मिलेगा 67 वॉट चार्जर इन द बॉक्स जो आपका फोन चार्ज करेगा 0 to 50% इन जस्ट 15 मिनट्स. ये डेफिनेटली बहुत सही चीज़ है कि आप आउट ऑफ द बॉक्स चार्जर दे रहे हैं. बिल्कुल. पर अनुज, मैं आपसे पूछना चाहूँगा कि जो MediaTek जो है वो आज आप देख सकते हैं कि अपनी एक बहुत ही अच्छी पोजीशन पा चुका है. MediaTek ने आज ग्लोबली भी अपनी मार्केट काफ़ी बढ़ा रही है. तो मैं आपसे जानना चाहूँगा कि इस लीडरशिप को आप आगे और कैसे लेके जाएंगे? इट इज़ जस्ट नॉट अबाउट स्मार्टफोन्स, दैट्स वन. जैसे मैंने शुरू में बताया, स्मार्ट टीवीज, वाईफाई राउटर्स, क्रोमबुक्स, VAD solutions and what not all, you know. I'm sure आपके pocket में भी MediaTek का कोई device होगा. Yeah. So yes, so everywhere you know we can find MediaTek powered devices because you know we make our technologies, you know, always keeping human in mind. So as you know we can bring the best of the connectivity, you know, for each and everyone. And its idea is always to empower and inspire people through these smart devices. And it is the most efficient way कि आप टेक्नोलॉजी आपकी लाइफ को कैसे चेंज करती है, राइट? अगर मैं बात करूँ इवन स्मार्टफोन की टुडे, राइट, इट इज़ जस्ट नॉट अबाउट अ फोन, इट नॉट जस्ट नीडेड फॉर कॉलिंग, राइट, बट उसका अच्छा कैमरा जब हमने बात करी है, गेमिंग अच्छी होनी चाहिए, राइट, ओवरऑल एक्सपीरियंस फोन का should be an awesome experience. So that is when MediaTek is always working, you know, to understand not only the technology bit here, but also the mindset of end consumer. So that's when, you know, wherein we are working on lot of, you know, online, offline programs today, right? Correct. Wherein we are trying to educate the distributors, retailers. We have been working in that direction. After taking that feedback, we seriously work on that, and that's when we keep on evolving technology. हमने आपको जान खुशी होगी कि 2021 में we spent around $3.4 billion on an R&D overall globally, जिसकी वजह से हम end consumer को के mindset को समझते हैं और उसी तरह के हम लोग उनको technology देते हैं. So that's the whole idea of catering to such programs, you know, which can certainly innovate and you know help make bring technology for end consumers. Okay, तो consumer से जुड़ी काफी सारी बातें हो चुकी है. अनुज ने बताया कि MediaTek चिपसेट जो होते हैं वो कंज्यूमर्स को ध्यान में रखते हुए बनाए जाते हैं. अब सुमित, मैं आपसे क्वेश्चन पूछूंगा जो कि कंज्यूमर से रिलेटेड है. Redmi K50i डेफिनेटली एक पावरफुल फोन है, लेकिन अब आप हमारी ऑडियंस को क्या कहना चाहेंगे कि Redmi K50i में ऐसा क्या खास है जो कि उन्हें मिलने वाला है? इसके साथ साथ Redmi K सीरीज के लिए अगर हमें कुछ एक्सक्लूसिव मिल जाए तो. ओके, कुछ चीज़ें मैं आपको बताना चाहूँगा. आई थिंक अनुज ने 5G की बात की तो मैं बस 5G पे थोड़ा सा रीएम्फेसाइज करूँगा. कुछ दिनों पहले, एक्चुअली कुछ हफ्तों पहले, हमने विथ आर फ्रेंड्स एट जियो वी टेस्टेड द K50i 5G इन द लाइव टेस्ट एनवायरमेंट विच वॉज इनेबल्ड बाई द जियो टीम. एंड मैं आपको बताना चाहूँगा, एंड आई थिंक कंज्यूमर्स विल ऑल्सो बी वेरी हैप्पी अबाउट दिस, दैट बोथ 4K एंड 8K, आज 4K रियलिटी है बट 8K विल ऑल्सो सून बिकम अ रियलिटी, ब्यूटिफुल बफरलेस स्ट्रीमिंग इज वॉट वी अचीव्ड. बट एक और चीज़ जो हमारे कंज्यूमर्स, यंगर कंज्यूमर्स स्पेशली काफ़ी इंटरेस्टेड हैं, वो है रिमोट गेमिंग, जिसे क्लाउड गेमिंग भी कहते हैं. हमने क्लाउड गेमिंग तक टेस्ट किया जियो के लाइव टेस्ट एनवायरनमेंट में, और काफ़ी सक्सेसफुल स्पीड्स हमें मिली हैं, काफ़ी सक्सेसफुल रिजल्ट रहे हैं. सो पहली बात जो मैं आपको बोलना चाहूँगा इस डिवाइस के बारे में कि जब भी 5G एक रियलिटी बनता है, आज इस साल इस महीने आपके पास जो फ़ोन आपके हाथ में आ रहा है वो टेस्टेड फ़ोन है. वो सबसे बड़ी बात है कि जो कंज्यूमर को उसके हाथ में मिल रहा है वो एक ऑलरेडी प्रूवन, एक ऑलरेडी टेस्टेड प्रोडक्ट मिल रहा है. कुछ चीज़ें मैं आपको ऑलरेडी बता चुका हूँ, डॉल्बी विजन और डॉल्बी एटमॉस का इस सेगमेंट में होना बिल्कुल बहुत ज़रूरी है. कंज्यूमर्स आज वो कंटेंट देख रहे हैं डॉल्बी विजन और एटमॉस में, और ये ज़रूरी है कि एक फ्लैगशिप फ़ोन जब आप खरीदते हैं तो आपका वो सेम एक्सपीरियंस आपको मिले. 144 हर्ट्ज की हमने पहले भी बात की, काफ़ी स्ट्रॉन्ग GPU है, वो ड्राइव कर सकता है, बड़ी बैटरी, चार्जर इन द बॉक्स,
काफ़ी बेहतरीन पैकेज की तरह हमने इसको बनाया है। प्राइस तो आपको पता ही है और प्रोडक्ट अब सेल पे भी है, तो आई थिंक पहला हमारा इंडिया रेडी 5G फोन फ्रॉम द रेडमी टीम एंड 12 बैंड के साथ सपोर्ट मिलता है। कांट वेट सुमित टू यूज दैट फोन, यू नो, विद द रियल 5G बिकॉज़ इट आल्सो सपोर्ट्स 5G प्लस 5G, यू नो, इन द फोन, राइट? सो दैट्स डुअल सिम 5G, करेक्ट? सो डुअल स्टैंड बाय आपको मिलेगा 5G के ऊपर। और दूसरी बात, लोग जानना चाहते हैं कि कितने बैंड है, बट मैं आपको एक चीज बताना चाहूंगा, इट्स नॉट ओनली एन इंडिया रेडी 5G डिवाइस, बट इट इज ऑल्सो अ ग्लोबल रेडी 5G डिवाइस। 12 बैंड का जो आपको सपोर्ट मिलता है, हमने आज तक रेडमी के फोन्स पे कभी भी 12 बैंड का सपोर्ट नहीं दिया है। Great. जब भी आप ग्लोबली भी ट्रैवल करेंगे, आपको तब भी 5G कैरियर का कनेक्टिविटी का सपोर्ट मिलेगा, जो एक काफी बड़ी बात है हमारे लिए भी और कंज्यूमर के लिए भी। वाओ, तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि जो Redmi K50 आया है, ये पूरी तरह से हर सेगमेंट के लोगों को पसंद आने वाला है, क्योंकि इसमें आपको बड़ी बैटरी मिल जाती है, दमदार प्रोसेसर मिल जाता है और फास्ट चार्जिंग मिल जाती है, दैट टू चार्जर इन द बॉक्स। तो देख सकते हैं गेमर्स भी इस फोन को पूरी तरह से अच्छे से एंजॉय कर पाएंगे। मैं अनुज और सुमित को यहाँ थैंक यू कहना चाहूँगा, क्योंकि इन्होंने आपको इस फोन के बारे में इतना विस्तार बताया, शायद मैं भी इतना नहीं बता पाता। और अब बारी आती गिव अवे की, जो कि मैंने आपको शुरू में प्रॉमिस किया था, और आपको मैं बता दूँ कि इस वीडियो में हम रेडमी K50i 5G गिव अवे के तौर पर देने वाले हैं, पर रूल्स हमने इस बार थोड़े से चेंज किए हैं। तो इस K50i 5G को पाने के लिए आपको हमारे कमेंट बॉक्स में लिख के बताना है कि इस फोन का कौन सा ऐसा फीचर आपको अच्छा लगा जो कि इसे एक फ्लैगशिप किलर और एक अल्टीमेट स्पीड मशीन बनाता है। उसी कमेंट में जरूर मेंशन कीजिएगा #91mobiles Redmi K50i giveaway। इसके साथ साथ आप हमारे सभी सोशल मीडिया हैंडल्स को फॉलो करें और उनके स्क्रीन शॉट्स लेके अपने पास रखें। एंड बोनस पॉइंट, आप इस वीडियो को जरूर ट्वीट कीजिएगा अलॉन्ग विद #91mobiles Redmi K50i giveaway। और लास्टली, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूले। और अब मैं अनुज और सुमित के साथ अलविदा लेना चाहूंगा। थैंक यू अनुज, थैंक यू, थैंक यू सुमित। सो दिस इज अनुज एंड दिस इज सुमित एंड आई एम केशव खेरा, वी आर साइनिंग ऑफ।